नमस्कार। आज बात करते हैं जो आजकल चल रहा है, खांसी जुकाम बुखार, है ना? कोई उसको कह रहे हैं कि भाई डेंगू हो गया, प्लेटलेट्स डाउन हो गई, या ऐसी कुछ सुनने में आ रहा है। पर ये बुखार बहुत हो रहा है आजकल, जुकाम खांसी बुखार ये ज़्यादा हो रहा है। तो आप इसको खुद घर पे ठीक कर सकते हैं। अगर सिचुएशन बहुत बुरी है तो तुरंत डॉक्टर को सलाह लीजिए, जाइए आसपास। और अगर शुरुआती स्टेज में है, अभी आपको हुआ, और तो फ़ौरन आप ये करिए कि जो हैवी खाना है, रोटियां जो खाते हैं, आप लोग रोटियां खाते हैं, घी खाते हैं, दूध वगैरह लेते हैं, तो ये बंद कर दीजिए। ये बंद करके फ़ौरन जुकाम खांसी के लिए तो आप गर्म पानी में हल्दी को उबाल के, जैसे 1 डेढ़ गिलास पानी लिया, उसमें 1 चम्मच आपने हल्दी डाली। 1 चम्मच ज़्यादा लग रहा है तो आधी चम्मच लेके देख सकते हैं। वो डाली, उसको उबाल के हाफ़ कर लिया। अब जैसे ही पानी आधा रह गया तो उसको सिप सिप करके, कोसा कोसा पानी, आप जितना आपको सुहाता है, जितना आप पी सकते हैं उतना गर्म, आप उसको धीरे धीरे सिप सिप करके पी लीजिए। फ़ौरन आराम हो जाता है गले में, जुकाम में। और हाँ, नींबू भी इसमें बहुत फ़ायदेमंद है। थोड़े कोसे पानी में नींबू भी डाल के ले सकते हैं। नींबू की कुछ बूंदें डालिए, उसमें हल्का नमक भी डाल सकते हैं, सेंधा नमक डाल सकते हैं, दूसरा नमक भी डाल सकते हैं थोड़ा सा कम मात्रा में। तो वो डाल के वो सिप सिप करके पीजिए, गले में तुरंत आराम मिल जाता है और जुकाम में भी आराम हो जाता है। तो सारा दिन एक तो ये करना है कि गरम गरम चीज़ें लेते रहना है। और नाक बंद हो जाती है जुकाम में, तो उसके लिए आप स्टीम कर सकते हैं। स्टीम लीजिए, दिन में 2 बार 3 बार स्टीम लीजिए। नाक की ऑयलिंग करिए, ये बहुत ज़रूरी है। नाक में अंदर ना ड्राइनेस हो जाती है बहुत ज़्यादा, तो दर्द भी होता है कई बार सांस लेने में, और रेसा चिपक जाता है अंदर। तो सरसों ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। कोई और ऑयल अगर आप यूज़ करते हैं पहले से तो वो यूज़ कर सकते हैं, ना तो सरसों ऑयल यूज़ कर सकते हैं। 2-2 3-3 बूंदें डालिए अपने नोस्ट्रिल्स में, सुबह शाम स्टीम कीजिए, तो उससे जुकाम में भी आराम हो जाएगा। नाक ब्रीदिंग में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, है ना? इससे तो इस पे रहिए, लिक्विड डाइट पे। अपना सूप बना के ले लिया, सब्जियां खा ली, फ्रूट्स खाइए, फ्रूट्स खाइए। बुखार है तो उसके लिए, बुखार के लिए क्या करें कि अपने आप को या तो सारा दिन धीरे धीरे करके पानी पीते रहिए। बहुत ज़्यादा पानी एक बार में नहीं, सिप सिप करके। वो आपको बहुत फ़ायदा देगा। आचमन क्रिया इसको बोला जाता है नेचुरोपैथी में। आचमन किया जाता है, थोड़ा थोड़ा पानी घूंट घूंट करके पानी पीते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर बाद, तो वो बहुत रिलैक्सिंग होता है। थोड़ी देर में आपका बुखार में मतलब नॉर्मल होना शुरू हो जाता है। सिर दर्द है तो ठंडी पट्टी का यूज़ कर सकते हैं, है ना? और थोड़ा सा रिलैक्स रहिए, डीप ब्रीदिंग कीजिए, रेस्ट करिए। और बुखार में और एक और तरीका है, गर्म पानी लेके बास्केट में, बाल्टी में, और उसमें अपने पैर डिप करके बैठ जाइए। पिंडली तक पैर डिप करके बैठ जाएं। उससे पहले पानी पी लें, 1-2 गिलास पानी पी लें। उससे क्या होता है कि आपको पसीना जल्दी आता है ना? और पसीना आ जाता है तो फिर बुखार उतर जाता है हमारा। तो उसके लिए 1-1.5 गिलास पानी पी के फिर बैठें, और चेयर पे बैठ के उसमें बास्केट में पानी, पैर डिप कर लिए, और अपने आप को ढक लें किसी चादर वगैरह से, है ना? हवा ना लगे ताकि आपको, तो वो पानी असर करेगा। तो इसमें अगर ये है कि टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है आपको, तो सिर के ऊपर भी कोई पानी में डिप करके टॉवल वगैरह, मतलब को सिर को ठंडा रखना होता है ना, हमने सिर को गर्म नहीं रख सकते। और हेडेक होता है तो वैसे भी ना सुहाती गर्म चीज़ें। तो सिर को ठंडा करना है तो टॉवल को डिप करके पानी में, ठंडे पानी में, और उसको निचोड़ के सिर के ऊपर रख लें, और बाकी पूरे शरीर को चादर से ढक लिया। तो फिर थोड़ी देर में ही हम देखेंगे कि पसीना आ जाता है हमें। पसीना आने के बाद फिर बुखार ठीक हो जाता है, बुखार उतर जाता है, आपको एक बार को रिलैक्स मिल जाता है। फिर काम करता है मेन आपका जो रूटीन आपने अपनाया है कि खाना बंद कर दिया है, हैवी चीज़ें बंद कर दी हैं, जैसे रोटी, दूध, दही, ये सब चीज़ें नहीं लेनी।
आप लिक्विड डाइट पे रहेंगे जो बहुत जल्दी आपको पच जाएँ। मेनली फ्रूट्स का ध्यान रखें, फ्रूट्स खाते रहें, थोड़ी-थोड़ी देर बाद पानी पीते रहें। तो इससे अपने आप को इन छोटी-छोटी चीज़ों से आप बिल्कुल 2-3 दिन में खुद को नॉर्मल कर लोगे, है ना? और बहुत ज़्यादा दवाइयों का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। इन चीज़ों की कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो पॉज़िटिव रहिए, अच्छी सोच के साथ अगर रहते हैं हम, पॉज़िटिव सोचते हैं, खुश रहते हैं और हड़बड़ाहट में नहीं आते, डरते नहीं किसी चीज़ से, तो खुद को बहुत आराम से हम ठीक कर लेते हैं। नमस्कार।